أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد. قابل صد احترام, اللہ کے فضل اور اس کی توفیق سے اللہ نے ہمیں ایک دفعہ پھر یہ ماہ مبارک دیکھنا نصیب فرمایا اور اس کی تراویح اور اس کی جملہ برکات تلاوت قرآن مجید ہمیں لوٹنے کی توفیق نصیب فرمائی. اللہ ہمیں اس کے فرائض, اس کے نوافل, اس کے روزے, اس کی جملہ عبادات کی مزید برکات سمیٹنے کی توفیق نصیب فرمائے. اور اگر اس مہینے کو کیلکولیٹ کیا جائے تو ہمارے سامنے یہ بات نکلتی ہے کہ ایک مہینے کے ہفتے کتنے ہیں جی؟ چار. چار ہفتوں میں دن کتنے ہیں جی؟ تیس, 29 یا 30. اور اس کی اگر گھنٹے ہم بنائیں ہر روز کے 24 گھنٹے اور اس کو ضرب دے دیں آپ 30 سے یا 29 سے تو 720 گھنٹے بنتے ہیں. 720 گھنٹوں میں اگر آپ منٹ نکالتے ہیں تو 43,200 منٹ بنتے ہیں. اور سیکنڈ ہمارا جو رمضان مہمان ہے 25,92,000 سیکنڈ, یہ نورانی ماحول ہے جو اللہ نے ہمیں عطا فرمایا ہے. یعنی یہ مہینہ جو ہے یہ ہمارا لمحوں میں گزر جانا ہے اور بہتر یہ ہے کہ ہم اس کی برکات کو قرآن میں مشغول رہ کر سمیٹ لیں. اور میں آپ کو دیانتداری والی بات بتاؤں جس کو میں سمجھتا ہوں کہ رمضان بہانہ ہے اللہ نے حقیقتاً لوگوں کو قرآن سے ان کا تعلق قائم کرنا ہے. آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر جو قرآن اترا, جو اللہ کی آخری کتاب ہے, اس میں ہمیں یہی کہا گیا کہ رمضان وہ مہینہ ہے جس کے اندر قرآن اترا ہے. یعنی رمضان کی برکات کی مین وجہ نزول قرآن ہے, ورنہ ہر لمحہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا لمحہ ہے. یہ دن, یہ ہفتے, یہ ساری چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہیں. تو سب سے پہلے میں قرآن مجید کی فضیلت کے اوپر چند باتیں آپ کی خدمت میں رکھنا چاہتا ہوں کہ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام رمضان کیسے گزارتے تھے. میرے سامنے ایک حدیث ہے, صحیح بخاری کی 4998 نمبر حدیث ہے, فضائل قرآن میں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ہر سال نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جبریل امین کو قرآن سناتے بھی تھے اور قرآن سنتے بھی تھے, لیکن جس سال آپ کا وصال ہوا, حیات ظاہری سے آپ نے پردہ فرمایا, اس سال آپ نے دو دفعہ قرآن کا جبریل امین کے ساتھ دور فرمایا. یعنی آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی شان یہ ہے کہ قرآن کے ساتھ آپ کا کتنا تعلق ہے. حدیث ذرا نوٹ فرما لیجئے گے, 4998 نمبر یہ حدیث مبارکہ ہے جس کے اندر یہ ساری باتیں موجود ہیں. آج ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن مجید میں 114 سورتیں, 30 پارے, اور مشہور ہے کہ آیات کتنی ہیں, 6,666. اس میں بھی کوئی اتنا اختلاف والا معاملہ نہیں ہے. قرآن مجید کی جو پاکستان کے نوٹیفیکیشن کے مطابق آیات ہیں باقاعدہ سے وزارت مذہبی امور کا, 19 اکتوبر 1994 میں ایک نوٹیفیکیشن ہوا تھا, انہوں نے 6,236 آیات مبارکہ اس کی ریکمینڈ کی تھی. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ بعض جگہ پہ وقف ہوتا ہے, بعض جگہ پہ وقف نہیں ہوتا, کیونکہ اس کے اوپر زیر زبر پیش اور ساری چیزیں بعد میں لگی ہیں, رکوع بعد میں بنے ہیں. آپ رکوع کو دیکھیں تو رکوع کے اندر بھی بڑی حکمت ہے جی. آپ اس قرآن کو گن کے دیکھ لیں, اس کے اندر 540 رکوع نہیں ہیں. لیکن ہمارے ہاں جو بات مشہور ہے معروضی سوال میں کہ قرآن کے رکوع کتنے ہیں, وہ 540 ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ فتاوی عالمگیری کے اندر فقہ حنفی کی جو بڑی کتاب ہے, یہاں برصغیر پاک و ہند میں جب تراویح پڑھی جاتی تھی تو انہوں نے 27ویں کو ختم کا ایک ڈیکورم بنایا, لیلۃ القدر تھی. تو ہر روز اگر 20 تراویح پڑھیں فقہ حنفی کے مطابق اور ہر رکعت میں ایک رکوع پڑھیں اور 27 دن تراویح پڑھیں تو 27 کو 20 سے ضرب دے دیں تو 540 نکلے گا. لہذا بعض جگہ پہ رکوع ہوتا ہے, بعض پہ نہیں ہوتا, یہ کوئی اختلافی بات نہیں ہے. یہ ساری باتیں بعض کی باتیں ہیں, لیکن ہمارا ایمان ہے کہ قرآن کی ایک ایک بات اللہ کی بات ہے اور اس میں ذرا برابر بھی شک نہیں کیا جا سکتا. میں نے جمعہ پہ بھی یہ بات عرض کی تھی کہ جس سینے کے اندر قرآن نہ ہو وہ سینہ ایک اجڑے ہوئے گھر کی مانند ہے. تو ہمیں کچھ نہ کچھ قرآن میں سے ضرور یاد کرنا چاہیے. جیسے ہم نے سلسلہ رکھا ہے, ایک دو آیات ہم روزانہ دیکھیں گے. قرآن مجید کو دل لگا کے پڑھا جائے,
جب دل نہ کر رہا ہو تو قرآن نہ پڑھا جائے, یہ میرے سامنے حدیث مبارکہ ہے جو میں نے آپ کی خدمت میں پیش کر دی ہے. اس کے ظاہری آداب ہیں, کچھ باطنی آداب ہیں. ظاہری ادب یہ ہے کہ طہارت ہونی چاہیے, باطنی ادب یہ ہے کہ خیال کہیں اور نہ ہو, غور و فکر قرآن کے اندر ہو. یہ قرآن کے سارے آداب ہیں جن کو امام غزالی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے احیاء العلوم میں بڑی تفصیل کے ساتھ لکھا ہے. ایک اور بات جس کو میں نے بڑی کمی محسوس کی ہے مسلمانوں میں, ہم قرآن کو ایک عام ساؤنڈ اور ایک عام آواز سمجھتے ہیں. قرآن گھر میں لگا ہوتا ہے, ہم سارے باتیں کر رہے ہوتے ہیں. یہ بات جو ہے یہ موجب خیر و برکت نہیں ہے. آپ قرآن پڑھ رہے ہوں, دنیا کی کوئی طاقت آپ کے اس قرآن میں مخل نہیں ہو سکتی. کوئی بندہ آپ کو سلام نہ کرے, آپ کسی کے سلام کا جواب نہ دیں, کیونکہ قرآن پڑھا جا رہا ہو تو سننا فرض ہے. قرآن کے آداب میں سے یہ بہت بڑی بات ہے. ہمارے ہاں یہ ہے کہ ہم قرآن پڑھ رہے ہوتے ہیں, کوئی بندہ آ گیا, قرآن بند کر دیا, اس کے ساتھ باتوں میں مشغول ہو گئے. یہ سمجھنے کی کوشش کریں یہ اللہ کا کلام ہے اور ہماری گفتگو کس سے ہو رہی ہے, اللہ سے ہو رہی ہے. اللہ سورہ نحل میں ارشاد فرماتے ہیں جب قرآن پڑھا جائے تو اعوذ باللہ پڑھا کرو. تو قرآن جب بھی پڑھیں تو شروع میں کیا پڑھا جائے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. باقی بسم اللہ کی اپنی فضیلت ہے, لیکن قرآن پڑھنے سے پہلے کیا ضروری ہے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ضروری ہے. اور قرآن پڑھا جائے تو سننا ضروری ہے. اللہ فرماتا ہے قرآن ٹھہر ٹھہر کر پڑھو. اور آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا قرآن پڑھنا کیسا تھا؟ ام عائشہ فرماتی ہیں آپ ایسے قرآن پڑھتے, الحمدللہ رب العالمین, آپ رک جاتے. اس کے بعد پڑھتے الرحمن الرحیم, رک جاتے. آپ پڑھتے مالک یوم الدین, پھر رک جاتے. یعنی ٹھہر ٹھہر کر قرآن پڑھتے, اللہ کے ساتھ کلام کرتے. یہ جامع ترمذی کی 2927 نمبر حدیث مبارکہ ہے. میں ایک اور حضور کی سنت آپ سے شیئر کروں کہ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس بات کو پسند کیا کہ میرے امتی مہینے میں ایک دفعہ قرآن مکمل کرے, مہینے میں ایک دفعہ قرآن مکمل کریں اور 3 روزے رکھیں. یہ حدیث مبارکہ ہے جی, سنن ابو داؤد کی 1389 نمبر حدیث مبارکہ ہے. میں عربی پڑھ دیتا ہوں. آپ نے یہ فرمایا سم من کل شہر 3 ایام, ہر مہینے کتنے روزے رکھو؟ 3. کس کس دن؟ 13ویں 14ویں 15ویں. اس کے بعد مہینے میں ایک قرآن مجید مکمل کرو. اور اگر کوئی یہ کہے کہ جی میں بڑا قرآن پڑھتا ہوں اور میں جلدی جلدی اس کو ختم کروں, اس چیز کو بھی ناپسند کیا گیا. ایک حدیث ذرا اور سن لیں, یہ حدیث بھی ابو داؤد کی ہے, 1394 نمبر. آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لا یفقا من قرأ القرآن فی اقل من 3, جس نے 3 دن سے کم میں قرآن پڑھا اس نے قرآن کا حق ادا نہیں کیا, اس کو قرآن میں سے کچھ سمجھ نہیں آئے گا. ہمارے پنڈ دیہات میں یہ رواج بن گیا ہے کہ ہم شبینہ کرتے ہیں, ایک رات میں پورا قرآن مکمل. یہ شرعی نقطۂ نگاہ سے یعنی قرآن کی روح کے مطابق نہیں. جلدی جلدی قرآن پڑھا جائے تو لوگوں کی توجہ نہیں ہوگی. لہذا یہ 2 حدیثیں ذرا نوٹ کر لیں. ہر مہینے حضور چاہتے ہیں کہ ہم کتنا قرآن پڑھیں؟ 1. روزے کتنے رکھیں؟ 3 روزے رکھیں. اور 3 دن سے کم میں جس نے قرآن پڑھا, حضور نے فرمایا لا یفقہ, اس نے سمجھا نہیں. پھر پڑھ تو لیا لیکن سمجھا نہیں. آپ ایک اور بات پہ غور کریں, ہماری تراویح جب پڑھی جاتی ہے تو آخری تراویح میں امام قل اعوذ برب الناس پڑھ کے 1 رکعت میں دوبارہ شروع کرتا ہے. کبھی نوٹ کیا آپ نے؟ یہ بھی حدیث مبارکہ ہے کہ پورا قرآن پڑھیں تو چھوڑ نہ دیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ حدیث کچھ اس طرح مروی ہے. حضرت عبداللہ بن عمر سے روایت ہے کہ ایک شخص نے عرض کیا اللہ کے رسول کون سا عمل سب سے زیادہ اللہ کو پسند ہے؟ آپ نے فرمایا الحالو والمرتحلو, کہ اترنے والا اور کوچ کرنے والا عمل اللہ کو بڑا پسند ہے. اترنے والا اور کوچ کرنے والا. پوچھا گیا حضور اترنے والا اور کوچ کرنے والا عمل کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا 30 پارے جب ختم ہو جائیں تو یہ اترنا ہے. ٹھیک ہے, 30 پارے جب ختم ہو جائیں تو یہ گویا کہ اترنا ہے. اور اتر کے کوچ کرنا کیا ہے؟ کہ والناس پڑھ کے پھر الحمدللہ سے آگے شروع کر دو. یہ بھی حدیث ذرا نوٹ فرما لیں. یہ حدیث ہے جامع ترمذی کی, کراب القراءت, اور 2948 نمبر حدیث مبارکہ ہے. یعنی جو قرآن شروع سے آخر تک پڑھتا ہے وہ جب بھی اترتا ہے پھر کوچ کرتا ہے. تو یہ بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ ہے. ایک اور بڑی مشہور حدیث ہے, آپ بھی اس کو ذہن میں اچھی طریقے سے بٹھا لیں, کہ قرآن کی کچھ منازل ہیں, 7 منزلیں ہیں. تو یہ 7 منزلیں بھی صحابہ کرام کا عمل تھا کہ صحابہ ہفتے میں قرآن مکمل کرتے تھے. بڑا آسان کلیہ ہے. ابو داؤد کی 1393 نمبر حدیث مبارکہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور کے صحابہ کا عمل یہ تھا کہ آپ ہفتے میں قرآن مکمل کرتے تھے. ہفتے میں کیسے ہوتا تھا؟ وہ راوی لکھتے ہیں, 1393 نمبر حدیث ہے یہ, حضرت اوس اس کے جو راوی ہیں, جنہوں نے پوچھا کہ سورہ فاتحہ کے بعد جو 3 سورتیں ہیں وہ پہلی منزل ہے, یعنی سورہ بقرہ, سورہ آل عمران اور سورہ نساء. اس کے بعد اگلی 5 سورتیں ایک نئی منزل ہے. تو ٹوٹل سورتیں کتنی ہو گئیں؟ 8.
यानी तीन एक मंजिल, अगली पांच एक मंजिल, अगली सात एक मंजिल, अगली नौ एक मंजिल, अगली तेरह एक मंजिल, ग्यारह एक मंजिल और अगली फिर तेरह जो है वो एक मंजिल है, पीछे 65 सूरतें बच जाती हैं वो एक मंजिल है, तो टोटल कितनी मंजिलें होगी? 7। यानी अगर कोई कुरान हफ्ते में पढ़ना चाहे तो पहली तीन सूरतें फातिहा के बाद वो एक दिन में पढ़ सकता है। सूरह बकरा, सूरह आले इमरान, सूरह निसा एक मंजिल, सूरह मायदा से हमारी दूसरी मंजिल शुरू हो रही है। यूं 3, 5, 7, 9, 11, 13 और 65 ये पूरा मनाजिल का कम्बिनेशन है। तो और 114 सूरतें आराम आराम से पढ़ लें, 30 पारे तो जब महीने में एक एक पारा करके आप पढ़ सकते हैं। तो कुरान मजीद की रकुओं की बात मैंने पहले अर्ज कर ली, मैं एक और हदीस आपके सामने शेयर रखना चाहता हूं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कुरान की जो पहली बड़ी लंबी सूरतें हैं इनको असबु तिवाल कहते हैं, यानी 7 लंबी सूरतें, पहली 7 और लंबी सूरतें जिनमें सूरह बकरा है, सूरह आले इमरान है, सूरह निसा है, सूरह मायदा है, उसके बाद सूरह अनआम है, फिर सूरह आराफ है, ठीक है, उसके बाद दो बयक वक्त जो है वो मदनी सूरतें हैं, एक उनमें से सूरह अनफाल है और दूसरी सूरह तौबा है। बल्कि एक और कुलिया जेन में रख लें, कुरान के पहले 10 पारों में जितनी सूरतें हैं वो सब मदनी हैं सिवाय दो के, ठीक है, कुरान के पहले 10 पारों में जितनी सूरतें हैं वो सब मदनी हैं सिवाय दो के, कौन कौन सी? अनाम, आराफ, मक्की, बाकी सब मदनी। सूरह फातिहा दो मिजाज रखती है, मक्की भी और मदनी भी। रवायात में आता है कि ये एक दफ़ा मक्का में नाजिल हुई और एक दफ़ा मदीना में नाजिल हुई, इसलिए कहते हैं असब उल मसानी, 7 ऐसी आयात जो दो दफ़ा नाजिल हुई। तो ये और दूसरे जो अगले 10 पारे हैं, पहले 10 पारों में सारी क्या है? मदनी, सिर्फ दो मक्की, यानी अनाम और आराफ। अगले जो 10 पारे हैं उनमें सारी की सारी जो सूरतें हैं वो इनके अपोजिट हैं, 3 मदनी हैं बाकी सब मक्की। अगले 10 पारों में 3 मदनी बाकी सब मक्की हैं। उन मदनी सूरतों में सूरह राद मदनी है, सूरह हज मदनी है, सूरह नूर मदनी है, बाकी तमाम मक्की हैं। तो पहले 20 पारे तो यूं हमारे लॉजिकली हमें समझ आ सकते हैं और हम बेहतर तरीके से आगे चल सकते हैं। तो अच्छा, कुरान मजीद ने बड़ा टेस्ट रखा है अपने अंदर। कुछ कुरान की सूरतें ऐसी हैं जो अम्बिया के नाम पर है, जैसे सूरह यूनुस है, इसके अलावा सूरह यूसुफ है, सूरह हूद है। कुछ कुरान की सूरतें जानवरों के नाम पे भी हैं, जैसे हमने आज की सूरत पढ़नी है अपनी तरावी में, सूरह बकरा जानवरों के नाम पे है, और बहुत सारी सूरतें इसी तरह हैं जो जानवरों के नाम पर हैं। और कुछ सूरतें ऐसी हैं कि जो जमानों के नाम पर है, कोई आपके जहन में आ रही हो जमाने के नाम पे, हज, सूरह हज, हज का जमाना है, सूरह जुमा वक्त है एक, उसके अलावा सूरह फजर है यानी फजर, और उसके अलावा सूरह लैल यानी रात है, उसके बाद सूरह दोहा, दोहा किस वक़्त को कहते हैं? चाश्त के वक़्त को कहते हैं। सूरतुल असर, वल असर, असर का वक्त है। इसी तरह सूरतुल फलक, जब सुबह उठ पूप उठती है उस वक़्त को फलक कहा गया है। तो टोटल कुरान मजीद की 8 सूरतें जमानों के नाम पर हैं, 8 सूरतें अम्बिया के नाम पर हैं, जैसे सूरह यूनुस है, हूद है, यूसुफ है, इब्राहिम, नूह, मुजम्मिल और मुदस्सिर। एक और बात, ये कुरान की 13 सूरतें क़यामत के नाम पर हैं, कुरान मजीद की 13 सूरतें क़यामत के नामों पर हैं। मसलन जी, सूरह क़यामत, सूरह क़यामा, सूरह दुहान धुआं, सूरह वाकिया, सूरह हशर, सूरह तगाबुन, सूरह हाका, सूरह नबा, सूरह तकवीर, सूरतुल इन्फितार, सूरतुल इन्शिकाक, सूरतुल गाशिया, सूरतुल ज़िलज़ाल, सूरतुल कारिया, ये 13 सूरतें किस पे हैं? क़यामत के नामों पर हैं। कुरान मजीद की कुछ सूरतें मलाइका के नामों पर भी है, कोई ज़हन में जी मलाइका के नाम पर कौन सी सूरत है? सूरतुस साफ़ात, साफ़ात मलाइका हैं, और सूरतुल माआरिज, सूरतुन नाज़ियात, ये तीनों मलाइका के नाम पे सूरतें हैं। कुरान मजीद की जो 2 सूरतें हैं वो कुरान के अपने नामों पर हैं, जैसे सूरह फुरकान है, इसके अलावा और मजीद हैं। तो ये कुरान मजीद में टोटल सजदे कितने हैं जी? 14। ये हम आज गुफ्तगू नहीं करेंगे, ये हम सूरह आराफ के लेक्चर में गुफ्तगू करेंगे कि सजदा क्या होता है। आज हम ज़्यादा फोकस करेंगे इस हरूफ मुकत्तात के ऊपर। तो आज हमारी तरावी में पढ़ी जाने वाली पहली सूरत है सूरह फातिहा, 7 आयात, बड़ी बरकत वाली सूरत। हदीस मुबारका में आता है अल्लाह के हबीब फरमाते हैं कि तौरात, जबूर, इंजील और कुरान में भी इतनी बरकत वाली कोई सूरत नहीं है जितनी सूरत सूरह फातिहा। और अल्लाह ने सूरह फातिहा को मुख्तलिफ अंदाज में हमें पढ़ने की तालीम दी है। कपड़े पहने तो क्या पढ़ें? अल्लाह की हमद बयान करें, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी कसानी हाज़ा सौब। हम खाना खाएं तो भी अल्लाह की क्या करें? हम अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी अतअमना। हम वाशरूम से निकलें तो भी क्या करें? अल्लाह की
तारीफ, तो हर जगह पे अल्लाह हमसे अपनी तारीफ चाहता है। तो पहली सूरत जो है वो सूरह फातिहा, इसके तकरीबन 22 नाम हैं जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित हैं। इसको सूरह रुकिया भी कहते हैं, यानी दम करना, फूंक वाली सूरत। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बड़ी अहदीस मरवी हैं कि ये सूरह मुबारका पढ़ के मरीज को फूंक कर पिलाया जाए या मरीज पे फूंकी जाए तो अल्लाह उसको शिफा अता फरमा देता है। तो इस सूरत के टोटल नाम 22 हैं जो मुफस्सिरीन कराम ने जिक्र किए हैं। अगली सूरत जो आज हमारे निसाब में शामिल है वो सूरह बकरा है। सूरह बकरा कुरान की सबसे बड़ी सूरत है, इसकी 286 आयात हैं, इसके 40 रकू हैं। आज 176 आयात मुबारका यानी सवा पारा जो है वो हम पढ़ेंगे। और ये मदनी मिजाज रखती है, बकरा का माना ही गाय है। ये गाय का जो लफ्ज़ है ये इस सूरत में चार जगह पे मौजूद है, आयत नंबर 67, आयत नंबर 68 और 69 और 71, चार जगह पे बकरा का लफ्ज़ मौजूद है। इस वजह सूरत का नाम ही क्या है, सूरह बकरा। और इस सूरत को बकरा खुद नबी करीम अलैहि तहियतु व सना ने भी फरमाया है। मैं दो चार अहदीस मुबारका आपकी खिदमत में मजीद पेश करता हूँ जो आका करीम अलैहि सलातो व सलाम ने इसकी फजीलत के ऊपर इरशाद फरमाई है कि ये इसकी फजीलत है कि इनको आका करीम अलैहि सलातो व सलाम ने ज़हरवैन कहा है। ज़हरा कहते हैं कली को, फूल को। नबी करीम अलैहि तहियतु व सना ने फरमाया कि सूरह आले इमरान और सूरह बकरा ये दोनों ज़हरवैन है, इनको पढ़ा करो। तो ज़हरवैन बारगाह रिसालत से इनको नाम मिला। ज़हरवैन का आप मफहूम ले सकते हैं कि ये खैमा भी हैं, ये एक प्रोमिनेंट हैं बड़ी। हजूर ने इनको सनामुल कुरान भी फरमाया, आपने फरमाया कि कुरान मजीद की जो पहचान और कोहान है वो जो है वो सूरह बकरा है। ये भी जामे तिर्मिज़ी की हदीस मुबारक है। और इसको जो है वो फुस्तातुल कुरान भी कहा जाता है, कुरान का खैमा। तो खेमे के अंदर इंसान पनाह लेता है, बारिश और धूप से बचता है, गोया के कुरान का खेमा कौन सी सूरत है, सूरह बकरा। सूरह बकरा बहुत मेजर सूरत है। इसके अंदर कुरान की जो लीगल वर्सेस हैं यानी जो मुसलमानों के लिए सबको जानना ज़रूरी है वो तकरीबन 100 के करीब है। हर बच्चे को, हर मुसलमान को जिनका समझ आना ज़रूरी है। मैं कल एक मिसाल आपकी खिदमत में कल पेश करूंगा ताकि हम अपने ड्यू टाइम में इस चीज़ को मुकम्मल कर सकें। तो आका करीम अलैहिस्सलाम ने एक बंदे को सूरह बकरा आती थी और हजूर ने एक पूरे लश्कर को भेजा किसी मुहिम पे और उनमें से एक छोटी उम्र का जो बंदा था उसको आपने अमीर बना दिया। किसी ने अर्ज़ किया, हजूर बड़े आदमियों को छोड़कर आपने छोटे एक नौजवान को अमीर बना दिया है। तो आका करीम अलैहिस्सलाम का फरमान सुने, आपने फरमाया इसको सूरह बकर आती है, मैंने इसलिए इसको लश्कर का अमीर बना के भेजा। हदीस के अल्फाज सुने, जामे तिर्मिजी 2876 नंबर हदीस है, आपने फरमाया फज़हब फअंत अमीरहुम, तू जा, तू ही लीड कर सकता है इस लश्कर को क्योंकि तुझे सूरह फातिहा आती है, सूरह बकर आती है। तो मेरे भाई सूरह बकरा की बहुत ज्यादा फजीलत है। आज लोग कोरोना वायरस से परेशान है, सुने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिस घर में सूरह बकरा पढ़ी जाती है वहां से शैतान भी भाग जाता है। हम दयानतदारी से अगर तजिया करें हम अपने घरों में कुरान को ही नहीं पढ़ते। अल्लाह के नबी का वजीफा सुन लें, जिस घर के अंदर सूरह बकरा पढ़ी जाए वहां तो शैतान भी दाखिल नहीं होता। तो हम कभी पढ़ के देखें। मैं दयानतदारी से कहता हूं हम में से जितने लोग मौजूद हैं या जो सुन रहे हैं शायद ही हम में से कोई बंदा हो जिसने इस वबाई मर्ज में घर में सूरह बकरा कसरत से पढ़ी। मास्क हर एक ने पहने हैं, सैनिटाइजर हर एक ने यूज किए हैं, लेकिन जो अल्लाह और उसके रसूल का बताया हुआ वजीफा है वो हमने नहीं किया। मैं गुजारिश करता हूं अपने सारे सामईन से आप वजीफे के तौर पर सूरह बकरा को शुरू से आखिर तक पढ़ें। इंशाल्लाह अल्लाह हमारे घरों से इस वबा को दूर करेगा। और फिर आका करीम अलैहिस्सलाम ने एक और फरमाया, एक और हदीस है 5009 सही बुखारी की, आपने फरमाया जिसने रात को सूरह बकरा की आखिरी दो आयतें पढ़ ली बस ये दो आयतें उसके लिए काफी, अल्लाह उसके लिए अपनी हिफ्स और अमान उसको नसीब फरमा देगा। इसके हरूफ़ मुकत्तात पे मैं थोड़ी सी बात करना चाहता हूँ क्योंकि इसकी पहली आयत ही क्या है, अलिफ लाम मीम। तो ये क्या है जी, ये आज सबक याद कर लें, 29 सूरतों में आगे ये सबक फिर आएगा लेकिन फिर हम इसको इतना डिटेल से जिक्र नहीं करेंगे। हरूफ़ मुकत्तात कुरान की कितनी सूरतों से पहले हैं, 29, 29 सूरतों के शुरू में हरूफ मुकत्तात हैं। यानी आज का सबक कितनी जगहों पे फायदा देगा, 29 मकाम पर। तो आज अपने ज़हन में बिठा लें ये कुरान मजीद की 29 सूरतों के शुरू में अल्फ़ाबेट कुछ हरूफ हैं जैसे अलिफ बा ता सा ए बी सी वगैरह होती है। ये कुछ सूरतों में एक एक हैं, कुछ सूरतों में दो दो हैं,
कुछ सूरतों में तीन तीन हैं, कुछ में चार चार हैं, कुछ में पांच पांच हैं, और बड़ा अच्छा कम्बिनेशन है। बाज़ सूरतों में एक एक हैं, जैसे नून काफ, बाज़ में दो दो हैं, उसकी मिसाल यासीन ताहा, कुछ में तीन तीन हैं, अलिफ लाम मीम, जैसे ये सूरत है, कुछ में चार चार हैं, कुछ में पांच पांच हैं, काफ हा या ऐन स्वाद, हा मीम ऐन सीन काफ। इसका माना क्या है? कुछ लोग कहते हैं मुफस्सिरीन कि ये जो है ये कुरान के नाम है, ये जो सूरत, ये अल्फाबेट हैं मुकत्तात, ये कुरान के गोया के क्या है, नाम है। लेकिन कुछ की राय ये है कि ये कुरान के नाम नहीं, ये सूरतों के नाम है। एक अगली बड़ी पते की बात सुने, हमारे घरों में ये चीजें लगी होती हैं, लो लो लोहे कुरानी, तो इस एक हमें रवायत मिलती है, मुफसरीन कहते हैं ये इस्म आज़म है, ये जो हरूफ मुकत्तात हैं ये इस्म आज़म है, और इस्म आज़म के साथ जो दुआ मांगी जाए अल्लाह उसको ज़रूर कबूल करता है। तो दुआओं के बजाय वैसे भी खैर व बरकत वाले हैं। और एक राय ये है कि ये अल्लाह के नाम है, यानी कुरान के नाम है, सूरतों के नाम है, इस्म आज़म है, या अल्लाह के नाम है, अलिफ लाम मीम अल्लाह का नाम है। और बाज़ ये कहते हैं कि ये जो है वो एब्रीवेशंस हैं, मसलन बड़े बड़े जुमलों को एब्रीवेट करके लिख दिया गया। अलिफ लाम मीम का माना है आना अल्लाह हो आलम हो, यानी आना का अलिफ ले लिया, अल्लाह का जो है वो आना अल्लाह हो आलम हो, अलिफ लाम मीम, आना का अलिफ ले लिया, अल्लाह का लाम ले लिया, और आलम हो का मीम ले लिया, यानी अल्लाह बतलाना चाहते हैं आना अल्लाह, मैं अल्लाह हूँ आलम हो, मैं सबसे ज़्यादा जानता हूँ, तो एब्रीवेट कर दिया गया है। लेकिन ये सारे इल्मी एक नुक्ते हैं, वरना इनका हकीकतन मफहूम अल्लाह और उसका रसूल जानते हैं। लेकिन आज के दौर में आप एक और बात समझ सकते हैं कि जो बड़ी ख़जाने वाली बात है, हमारा कोई भी एटीएम कार्ड हमारे पासवर्ड के बगैर नहीं चलता, हमारे मोबाइल हमारे कोड और पासवर्ड के बगैर नहीं चलते, क्योंकि इसके अंदर हमारा डेटा होता है, बैंक में हमारे पैसे होते हैं, हम वो कोड लगाएंगे तो हमें पैसे मिल जाएंगे, हम इसको डी कोड करेंगे तो चीज़ें मिल जाएंगी। तो आज के दौर में समझा जा सकता है कि अल्लाह ने जो ख़जाने भेजे थे इस सूरत के अंदर उलूम व मुआरिफ के, उनका अल्लाह ने कोड लगाकर भेजा, उस कोड को या तो अल्लाह जानता था या फिर उसके हबीब जानते थे। और जिब्रील को अमीन क्यों कहते हैं? उसकी वजह यह है कि ये जो ख़जाने जिब्रील लेकर आए थे, इस ख़जाने को जिब्रील ने भी नहीं छेड़ा। हमें एक हदीस मिलती है कि जिब्रील अमीन ने अर्ज़ किया, हुजूर मैं लेकर आया हूँ और आपकी खिदमत में पेश किया है, आप फरमाते हैं मैं जानता हूँ, अल्लाह ने भेजा वो भी जानता है, आपने रिसीव किया आप भी जानते हैं, मुझे नहीं पता। तो गोया के ये ख़जाना है, जो ख़जाना जिब्रील अमीन के हाथों अल्लाह तबारक व तआला ने उम्मत मुहम्मदिया के लिए भेज दिया है। अब ये कितनी सूरतों के शुरू में, 29 सूरतों के शुरू में, इनका हकीकी माना अल्लाह रसूल जानता है, लेकिन ये उलूम व मारिफ के ख़जाने हैं जो इसके अंदर हमारे सामने मौजूद हैं। तो सूरह बकरा की टोटल आयात कितनी बनी, 286, इनमें से 176 जो हैं वो आज इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे और देखेंगे। मोटे मोटे मजामीन अगर इनकी हम तकसीम करें 176 आयात के, तो पहली आयत मुकत्तात, अगली कुरान मजीद और मुत्तकीन की सिफात पर चंद आयात हैं, उसके बाद दो आयात कुफार के ऊपर हैं, और उसके बाद जो 13 आयात हैं वो मुनाफिकीन के ऊपर हैं। गोया के पहली आयत को छोड़कर 19 आयात में अल्लाह ने मोमनों का और उसके अलावा काफरों का और उसके अलावा जो है वो मुनाफिकीन उनका तज़करा किया है। लेकिन इनके बाद एक बड़ी प्यारी आयत है जो मैं अपने सारे सामईन से गुजारिश करता हूँ, ये कल इस वक्त तक अपने बच्चों को याद करा दें। एक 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 सबक अगर हम रोज़ाना याद करें, जो जो इस मेरे लेक्चर को सुन रहे हैं तो उनके बच्चे जो 5वीं 6वीं 7वीं 8वीं 9वीं 10वीं में पढ़ते हैं, उनकी याद करने की उम्र है, उनको मेजर मेजर आयात हम याद करवा दें। तो वो जो आयत है पहली 20 के बाद, वो है 21, 22, 23, 24 और 25। ज़रा दोहराइएगा जी, 21, 22, 23, 24 और 25। ये बड़ी कम्प्रीहेंसिव आयात है, इनके अंदर पूरा इस्लाम अल्लाह ने भेज दिया। आप अंदाजा करें जी है क्या, या अय्युहन्नास ए लोगो, ओ बुदू रब्बकुम, अपने रब की क्या करो, इबादत। तो इबादत का तज़करा भी इसके अंदर है, किसकी इबादत करो जी, रब्बकुम, रब का नाम भी है, कौन रब, खलककुम, अल्लाह की तखलीक का तज़करा है, लल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ। देखे ना, एक आयत में इबादत, रब, खालिक, तकवा, चार चीजों का तज़करा है। आगे चले, अल्लज़ी जअला लकुमुल अर्ध फिराशा, जिसने जमीन को क्या बनाया, फर्श, पांच, वसमा बिना,
आसमान को क्या बनाया? छत। छह बातें, वान जला मिन समाए मा आ, आसमान से क्या नाजिल किया? बारिश। सात चीजें, और फाखराजा बिही मिन समरात रिज़्क लकुम, और फिर तुम्हारे लिए अल्लाह ने क्या बनाया? रिज़्क। आठ बातें, फला तजअलू लिल्लाह अंदादा, अल्लाह का शरीक ना बनाओ। शिर्क को खत्म किया गया, कितनी बातें? नौ। फिर फरमाया वैन कुन तुम फी रैबिन, ये जो कुरान हमने भेजा है इसमें शक ना करो, तो कुरान की बात आ गई, कितनी बातें हो गई? दस। आप आगे चलें, अगर तुम ऐसा नहीं करोगे तो फिर तुम्हारे लिए दोजख है, तो कितनी चीज़ होगी? ग्यारह, दोजख। और जो ईमान वाले हैं, नेक अमल करने वाले हैं, उनके लिए क्या है? जन्नत। तो देखे ना, इस्लाम ने पूरा तारुफ अल्लाह का, रसूल का, कुरान का, जन्नत का, दोजख का, तकवे का, इबादत का, अल्लाह ने इन आयत के अंदर लिख दिया है। आपके बच्चे, मैं गुजारिश कर रहा हूँ, जो घर में हैं और अपने बच्चों को आजकल के माहौल में कुछ सिखाना चाहते हैं, वो कल इस वक्त तक कम अज कम ये आयात का पैकेज याद करवा लें। आय सूरह बकरा की आयत नंबर 21, 22, 23, 24 और 25, ये मुझे खुशी होगी कि हर रोज़ एक हम अगर लेसन याद कर लें तो हमारा बच्चा 30 रोज़ों में हमारी 30 बातें याद कर सकता है। ये बुनियादी तौर पर एक तरबियत है। उसके बाद जी वाकया है 21 से लेकर 29 तक, ये अल्लाह तबारक व तआला ने, जैसे मैंने अर्ज़ कर दिया, अपनी कुदरत को बयान किया है। 30 से लेकर 29 तक जो है वो किस्सा आदम व इबलीस है, किस्सा है। और आप ये नोट कर लें, कुरान मजीद में इस मकाम के अलावा 71 मुकामात पर हजरत आदम और शैतान का किस्सा फिर आएगा। तो टोटल कितनी दफा किस्सा है ये कुरान में? 72 दफा। लेकिन आज समझ लें कि ये है क्या। एक आदम थे, एक शैतान था, एक अल्लाह था, एक अम्मा हव्वा थी, एक जन्नत था, एक को शजरे ममनुआ था। हम इस बहस में नहीं जाते। हम में से बच्चा बच्चा जानता है कि सजदा किसको किया गया? आदम को। सजदा ताजीमी था, करने वाले फरिश्ते थे, इबलीस ने नहीं किया। आखिर अल्लाह इस वाक्य को 72 दफा जिक्र करके मुझे और आपको बतलाना क्या चाहता है? तीन बातें मेरे भाइयों अल्लाह बतलाना चाहता है। नंबर वन, तकबर नहीं करना। क्या नहीं करना? तकबर नहीं करना। 72 मुकामात पर अल्लाह बार बार बतला रहा है तुमने तकबर नहीं करना। तुमने जिद, और फजीलत इल्म को होती है, फजीलत इल्म को। अच्छा, ये मदनी सूरत है, अल्लाह ने इसके अंदर भी आदम और शैतान का किस्सा बयान किया है और मक्की सूरतों में भी किया। वजह क्या है? अल्लाह अहले मक्का को बताना चाहता है, महबूब इनको किस्सा आदम और इबलीस सुनाओ, सुन के फायदा क्या होगा? मक्के वाले लोग जिद कर रहे हैं, तकबर कर रहे हैं कि हम बड़े हैं, मोहम्मद एक हजरत अब्दुल्ला के घर में माज़ अल्लाह यतीम बच्चा उठ के नबी बन गया है, हम इसकी बात नहीं मानते। तो अल्लाह फरमा रहे हैं, महबूब इनको बतला दें कि तकबर से इंसान हमेशा खता खाता है। इल्म की बात करो, कुरान की बात करो, अल्लाह तुम्हें भी उरूज अता फरमा देगा। तो आप मदनी सूरतों में अहले किताब को कहा गया, अहले किताब को ये बात बताई गई। अहले किताब कहते थे हम तो नबियों की औलाद हैं, इसलिए हम मोहम्मद की बात को नहीं मानते, हम तो बनी इसराइल से ताल्लुक रखते हैं, बनी इसराइल बड़े आला हैं, लिहाजा हमारा बनी इस्माइल से ताल्लुक नहीं। अल्लाह उनके सामने भी इस किस्से को बयान कर रहा है, किस्से आदमो इबलीस के, महबूब अहले किताब को भी बतलाएं कि तकबर ना करें, गुरूर ना करें, जिद छोड़ दें, इल्म की तरफ आ जाएं, ताकि ये अल्लाह इनको हिदायत की बात बतला दे। और मेरे भाइयों, इस सूरह बकरा की आयत नंबर 40 से लेकर 123 का मौजू सिर्फ अहले किताब है। 40 से लेकर 123 तक, ये टोटल 84 आयात बनती हैं। आज हम तरावी में पढ़ेंगे, इन सब का मौजू अहले किताब है। वजह क्या है जी अहले किताब का मौजू होने की? ये सूरत है मदनी। हजूर जब तशरीफ ले गए मदीना तो अहले किताब हजूर की बात को मानते नहीं थे, तो उनके सामने, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने अहले किताब का तज़करा हुआ कि महबूब इन आप फिक्र ना करें, आप अपने मिशन में लगे रहें, ये अहले किताब, ये यहूदी, ये ईसाई, इनकी तो नस्लें ही नाफरमान थी। फिर पूरा वाकया है, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को फिरौन के मजालिम से कैसे निजात दिलाई, आपने अपना आसा मारा तो समुंदर ने रास्ता दे दिया, मनो सलवा आया, खाने पीने की चीज़ें आईं, बादलों ने साया किया, ये सारे इनामात अल्लाह ने 123 नंबर आयत तक बयान किए। फिर 124 से 141 तक हज़रत इब्राहिम खलीलुल्लाह का खसूसी तज़करा है। उसकी वजह क्या है कि अहले मदीना यानी यहूदी ईसाई कहते थे हम तो इब्राहिम की बात मानते हैं क्योंकि इब्राहिम खलीलुल्लाह हमारे बड़े हैं। अल्लाह बतला रहा है, महबूब इन्हें बताएं, मानते इब्राहिम को बड़ा हो, बात उनकी है कि नहीं मानते हो, तुम अल्लाह रसूल के रास्ते में सांप बन के बैठे हो,
और अल्लाह रसूल के रास्ते में सीधी बात लोगों तक पहुंचने नहीं देते। तुम खाक इब्राहिम को ओन करते हो, अल्लाह अपने हबीब के सामने इब्राहिम खलीलुल्लाह का असल तालीम और चेहरा रख रहे हैं। उसके बाद मेरे भाइयों 142 से 151 तक किबला की तब्दीली का हुक्म है। आज हम पढ़ेंगे, दूसरा पारा शुरू हो जाएगा। हजूर मक्का में थे तो नमाज फ़र्ज हो गई, और 3 साल तक हजूर मक्के में रह कर भी बैतुल मकदस की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ते रहे। आप मदीना तैयबा तशरीफ ले गए, 17 महीने वहां भी किधर मुंह करके नमाज पढ़ी, बैतुल मुकद्दस की तरफ। उसके बाद हुक्म आ गया, महबूब अब इनका किबला छोड़ दें, आप खाने काबा की तरफ मुंह करें। कुरान में सूरह बकरा में 10 आयात इस मौजू के ऊपर हैं। मेरे भाइयों 152 से लेकर 176 आज की जो आयत है उस तक आखिरी, यहाँ कुछ अल्लाह ने आकामात हमें इरशाद फरमाए हैं, और वो आकामात मेरे और आप सब के लिए हैं, हमें इसके ऊपर गौर करना चाहिए। मसलन अल्लाह फरमा रहे हैं, ए ईमान वालो, अगर कोई मुश्किल आ जाए तो सब्र किया करो, नमाज पढ़ा करो। और ग़ज़वे बदर में कुछ मुसलमान शहीद हो गए थे, तो जो लोग थे अहले किताब और मक्के के काफिर, वो ताना देते थे कि देखा मोहम्मद ने बंदे मरवा दिए। अल्लाह फरमा रहे वला तकूलु लिमन युक्तलु फी सबीलिल्लाह अमवात, जो अल्लाह के रास्ते में मर जाए उसको मुर्दा ना कहो, वो जिंदा है, वो मरा हुआ नहीं है। सफ़ा मरवा का तज़करा है, यहूदियों के कुछ जो बुराइयां हैं उनका तज़करा है। अल्लाह तबारक व ताला ने हमें दावत फ़िक्र दी है, ज़रा देखो कि मैंने रात कैसे बनाई, दिन कैसे बनाया, कश्तियां कैसे बनाई, फिर मैंने बादल कैसे बनाए, बारिश कैसे मैं बरसाता हूँ। तो ये और आखिरी जो खुतबा है आज की तरावी का 176 नंबर आए तक, मेरे भाइयों आखिरी बात, अब मैं अपने हर सामे को, हर कारी को ये बतलाना चाहता हूँ, अल्लाह ने रिज़्क़ के हलाल पे बड़ी तवज्जो दी, हम रिज़्क़ के हलाल की तरफ तवज्जो नहीं करते। आज इंसान का मसला बन गया पैसा पैसा पैसा। सुने अल्लाह फरमा रहा है 168 नंबर आयत में, या अय्युहन्नास कुलू मिम्मा फिल अर्दि हलालन तय्यिबा, ए लोगो अल्लाह का दिया हुआ हलाल और तय्यब खाओ। हलाल तय्यब में फ़र्क क्या है जी? एक है हलाल, जैसे कुछ चीज़ें हलाल हैं कुछ हराम है, और एक है तैयब। तैयब क्या है? जिसका सोर्स ऑफ इनकम भी हलाल हो। मसलन मैं हलाल चीज़ ख़रीदता हूँ लेकिन मेरी इनकम हराम की है, तो वो हलाल तो है लेकिन तैयब नहीं है। हलाल और तैयब में डिफरेंस क्या है? हलाल जो इट्स सेल्फ हलाल हो, और तैयब वो है जो किस कमाई से हो, हलाल की कमाई। तो मेरे भाइयों आज हमने 176 आयात पढ़नी है सूरह बकरा की, और 20 तरावी के अंदर होगा। हदीस सुने, नबी पाक सल्लम के सहाबा जब हजूर की सहरी के बाद जमात की के मुतल्लिक किसी को बताते कि हजूर सहरी करने की कितनी देर बाद जमात करवाते थे, तो वहाँ ये नहीं होता था कि 15 मिनट बाद, वहाँ ये नहीं होता था कि 20 मिनट बाद। आज की हदीस देर में रख लें कि साहबा कहते हैं हजूर तकरीबन 50 आयात पढ़ने की मकदार सहरी करने के बाद ठहरते थे, उसके बाद आप जो है वो फजर की नमाज़ पढ़ाते थे। तो पहली हदीस मैंने आज की आपको पढ़ा दी कि फजर की नमाज और सहरी में कितना फासला होना चाहिए। अब कितनी देर में पढ़ी जाए, को 5 मिनट में पढ़ ले, 10 में पढ़ ले, 15 में पढ़ ले, लेकिन आप सेंस देखें कि लोगों को मिसाल भी किस लिए दी गई कि क्या करो, कुरान पढ़ो। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया वल मुरसलीन, रब्बना आतिना फिद्दुनिया हसना वफिल आखिरति हसनतन वकिना अज़ाबन्नार, वसल्लल्लाहु तआला अला रसूलिही खैरि खल्क़िही मुहम्मदिन वाली वसहाबी अजमईन बिरहमत।